अस्सलामुअलैकुम। तो कैसे हम सब आ गए एक न्यू अनदर वीडियो के साथ। तो उम्मीद करता हूँ कि यार आप लोग सब खैर खैरियत से होंगे। तो सबसे पहले यार माजरत लेट वीडियो अपलोड करने के लिए, कुछ जो है पर्सनल लाइफ थोड़ी सी बिज़ी है, तो इस वजह से मैं अपनी रेगुलर वीडियो पोस्ट नहीं करता। तो खैर यार आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ज़बरदस्त एक चीज़ लेकर आया हूँ। सब लोग मुझसे पूछते हैं कि यार आप गेमिंग का भी मेरे चैनल है हादी गेमिंग, आप सर्च कर सकते हैं। तो वहाँ पर लोग कमेंट्स करते हैं कि यार गेमिंग के लिए कौन से हैंड फ्री अच्छे होते हैं। तो मैंने भी काफ़ी जगह सर्च किया, यूट्यूब पर सर्च किया और काफ़ी जगह गूगल पर सर्च किया। तो मुझे दोस्तों ने भी रिकमेंड किया कि यार रोनिन के जो हैंड फ्री है ना, वो सबसे आउट क्लास और सबसे टॉप के हैंड फ्री हैं। तो अभी आपका भाई लेकर आया है रोनिन R007। तो हम इसके आज अनबॉक्सिंग करेंगे, देखते हैं हमें इसमें क्या क्या चीज़ देखने को मिलती है। और उसके अलावा मैं एक लेकर आया हूँ स्प्लिटर। मेरा जो मोबाइल है ना वो है OnePlus 9, वन प्लस का मोबाइल है। तो उसमें यार आप लोगों को पता है कि सी टाइप जो है लगती है, स्प्लिटर लगता है। स्प्लिटर के बाद हम जो है उसके साथ हैंड फ्री कनेक्ट कर सकते हैं। तो ये सैमसंग ओरिजिनल स्प्लिटर मैं लेकर आया हूँ पूरे 1000 रुपये का और ये मुझे हैंड फ्री अभी तो खैर महंगे हो गए हैं। तो ये जो हैंड फ्री मुझे मैंने कल लिए हैं सदर से 1500 रुपये के। तो सबसे पहले हम स्प्लिटर की अनबॉक्सिंग करते हैं, देखते हैं स्प्लिटर कैसा है। वाओ इट्स टू शॉर्ट। तो ये है जो स्प्लिटर आप लोग देख सकते हैं, काफ़ी अच्छा स्प्लिटर है, सैमसंग ओरिजिनल स्प्लिटर है। तो खैर ये चीज़ तो हो ही गई। तो अभी जिस चीज़ का आप लोगों को बेसब्री से इंतज़ार है वो उसकी अनबॉक्सिंग करते हैं, रोनिन R007 की। तो देखते हैं ये कैसे हैं और मैं आप लोगों को साउंड भी इनका सुनाऊंगा कि साउंड कैसा है। बहुत अच्छी पैकिंग हुई हुई है माशाल्लाह से। वाओ वाओ इट्स टू नाइस। ये आप लोग देख सकते हैं रोनिन R007। अच्छा काफ़ी यार इनकी वायर अच्छी है और गेमिंग, ये आप लोग देख सकते हैं ये गेमिंग हेडसेट है, ठीक है। और इसमें इन लोगों ने लिखा हुआ है लाइट वेट ड्यूल माइक, सारा कुछ यहाँ पर इन लोगों ने मेंशन किया हुआ है, ठीक है। तो काफ़ी अच्छे हैंड फ्री लग रहे हैं यार। ठीक है। और उसके अलावा ये इन लोगों ने एक माइक भी दिया है, ये इसके साथ हम ये भी लगा सकते हैं। ये किधर है जी? हाँ ये माइक लगाएं और ये कानों में लगाएं। तो चलें यार अभी आप लोगों को इनका साउंड सुनवाते हैं कि कैसे इनमें से साउंड आता है। और अभी यार इनके साथ स्प्लिटर कनेक्ट करेंगे। ये स्प्लिटर के साथ कनेक्ट हो गए हैं। तो चलें आप लोगों को इनका साउंड का टेस्ट करवाते हैं कैसा साउंड है। Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. वाह यार मैंने मेरी तवक्को से बढ़कर यार इनका साउंड है। यकीन माने ना, जो मैंने सुना था और जो मैंने सर्च किया था ना उससे ये 1000 गुना यार ज़बरदस्त हैंड फ्री हैं यार। मैं कहता हूँ अगर आप PUBG गेमिंग प्लेयर हैं तो आप लोगों ने अगर कोई अच्छे हैंड फ्री लेने हैं तो मैं आप लोगों को ये रिकमेंड करूँगा रोनिन R007 के हैंड फ्री लें। बहुत ज़बरदस्त यार साउंड है, बहुत ही आउट क्लास का साउंड है। तो अभी मुझसे इंतज़ार नहीं हो रहा, तो मैं तो खेलने जा रहा हूँ PUBG। तो अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरे चैनल को यार सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें। अल्लाह हाफ़िज़, बाय बाय।